یہ حضرت نूह अलैहिस्सलाम की कहानी है, जो अल्लाह के नबी थे और एक ऐसे वक्त में जिंदा थे जब लोग अल्लाह को भूल चुके थे और बुतों की पूजा करते थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम। अल्लाह ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा ताकि वो उन्हें सही रास्ते पर लाए और उन्हें बुतों की इबादत छोड़कर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने की दावत दे। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दिन रात समझाया। उन्होंने उन्हें बताया कि अगर वो तौबा नहीं करेंगे तो उन पर एक बड़ा अजाब आएगा, लेकिन उनकी कौम के सरदारों ने उनकी बात नहीं मानी। वो नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि वो एक झूठा आदमी है। कई सदियों तक नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हिदायत दी। कुछ लोग ईमान लाए, लेकिन ज्यादातर लोगों ने उनकी बात न सुनी। वो नूह अलैहिस्सलाम से कहते थे कि अगर वो सच्चे हैं तो वो अजाब क्यों नहीं आता जिसका वो वादा करते हैं। कश्ती बनाने का हुक्म। जब उनकी कौम की सरकशी हद से बढ़ गई और वो ईमान लाने को तैयार न हुए तो नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की और कहा कि अब उन लोगों के लिए कोई हिदायत नहीं है। उस पर अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को एक बड़ी कश्ती बनाने का हुक्म दिया। उनकी कौम ने जब देखा कि नूह अलैहिस्सलाम दूर जंगल में कश्ती बना रहे हैं जहाँ कोई दरिया या समंदर नहीं था, तो वो उनका और ज्यादा मजाक उड़ाने लगे। वो कहते थे कि ये दीवाने हो गए हैं, खुश्की पर कश्ती बना रहे हैं। नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर यह कश्ती बनाई और जब काम मुकम्मल हो गया तो अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया कि हर जानवर का एक जोड़ा नर और मादा उस कश्ती में सवार कर लें। उसके साथ उनके अहले खाना में से जो लोग ईमान लाए थे और चंद दूसरे मोमिनीन को भी कश्ती में सवार कर लिया। लेकिन नूह अलैहिस्सलाम का अपना एक बेटा कनान था जो ईमान नहीं लाया था। जब नूह अलैहिस्सलाम ने उसे कश्ती में आने के लिए बुलाया तो उसने इनकार कर दिया और कहा कि वो पहाड़ पर चढ़ जाएगा और पानी से बच जाएगा। तूफान का आगाज। अल्लाह का अजाब आ गया। आसमान से इतनी शदीद बारिश शुरू हुई जैसी पहले कभी नहीं हुई थी। जमीन के चश्मे भी फट गए और हर तरफ से पानी निकलना शुरू हो गया। नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथ तमाम जानवर और मोमिनीन कश्ती में सवार होकर तैरने लगे। देखते ही देखते पानी की सतह बुलंद हो गई और पहाड़ भी पानी में डूबने लगे। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को आवाज दी, बेटा आजा हमारे साथ सवार हो जा। लेकिन उसने इनकार किया और कहा कि वो पहाड़ पर चढ़ जाएगा। इससे पहले कि वो पहाड़ पर पहुंच पाता, एक बड़ी लहर आई और उसे बहा कर ले गई। वो डूब गया और हलाक हो गया। जब सब सरकश लोग हलाक हो गए तो अल्लाह ने आसमान और जमीन को हुक्म दिया कि पानी को रोक लें। बारिश थम गई और जमीन का पानी जज्ब होना शुरू हो गया। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तुर्की में जौदी नामी एक पहाड़ पर आकर ठहरी। तूफान के बाद नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथ कश्ती में सवार तमाम लोग सलामती से बाहर आ गए। ये लोग जमीन पर नई जिंदगी का आगाज करने वाले थे। अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथ आने वालों को अपनी रहमत और बरकत से नवाजा और आज दुनिया में जितने भी लोग हैं वो सब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। ये कहानी हमें सिखाती है कि अल्लाह की नाफरमानी का अंजाम हमेशा बुरा होता है और जो लोग अल्लाह पर भरोसा करते हैं वो हर मुश्किल में महफूज रहते हैं।